जी अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज एक ताज़ा तरीन वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। नई गाड़ियाँ सब न्यू एक्ट्रेस हैं सब। तो आइए देखते हैं। ये सब सऊदी अरब में है।
तो आपने वीडियो देखी, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू ऑल फ्रेंड।